सावन का महीना है, रिमझिम बारिश हो रही है। इस समय छानना तो मना है, पकौड़ा नहीं खा सकते हैं, मगर चूड़ा और बादाम तो भूंज कर खा ही सकते हैं। देखिए, इस समय जो बादाम और चूड़े खाने में मज़ा है वो कभी और नहीं आ सकता है। बाहर रिमझिम बारिश हो रही है और हम लोग चूड़ा भूंज रहे हैं और भूंजने के बाद इसे खाने के लिए तैयार है और हम लोग खा रहे हैं।